With that, we have completed speed, time, and distance. Two major topics we have completed. One is work and time, and second is speed, time, and distance. Speed, time, and distance. And in speed, time, and distance, it's a very lengthy topic. So there we have taken the problems on trains also, meeting point also. Then we have taken a problem based on race. I mean race again, linear race, circular race. So I hope every notes I am uploading there. So at least slides aap le lo, shortcut methods dekho, apne notes banao aur likh lo red pen se, jo bhi shortcut methods hai. Dekhiye sahi bhi karna hai aur jaldi bhi karna hai. So that is the aim of aptitude. That is the aim of aptitude. Aisa nahi ki aap ek problem pura aadha ghanta lenge aur ek mark ka hai to koi wo useless hai. Aapko jaldi bhi karna hai aur correct bhi karna hai. Okay. Now in the last class itself, I started percentage. I started percentage. Okay. So what is percentage? So what is percentage? I will tell you. Percentage is, as the name indicates itself, it is per cent. Per means divide. Per liter. Per kilometer. Per hour. Per minute. Per second. Or per 100 boys. So like this, per means always we divide. Per is divide, whereas cent is for 100. So whatever the things related to 100 is there, no? So that is called percent. That is called percent. Now the thing is, what is the importance of this percent? Why it is needed? So if I tell you. The GDP of India has been increased by this much. GDP of Bangladesh is increased by this much. So if you say that GDP of India is increased by X and GDP of Bangladesh is increased by Y, so here we cannot say that whether India is good or Bangladesh is good. Isn't it? Because the thing is, suppose, better example I will give you. Suppose player A has scored 88 runs, whereas player B has scored a century. It doesn't mean that here player B is better than player A. So what happens here? Another many factors are there you have to consider. That is, in how many balls he scored 88? And in how many balls this fellow has scored 80, 100? So there, what we do know, we for everything we cannot compare and decide the things. We cannot compare and decide the things. So certain rule is, so what everybody's thought is that some constant base value should be there. Now you see here in the Maharashtra board, they are for 10th exam out of 1000 marks are there. Suppose if you go Tamil Nadu, it is for 800. In Karnataka, it is 625, odd number. And out of 625, whatever the percentage you will get, that percent marks will be given to you. Marks will be given to you. But suppose a Karnataka boy has scored 425, whereas a Maharashtra boy has scored 500. But here, Karnataka fellow is better than Maharashtra because there the, yes, Sonali, there the base value is less. 625, out of 625 he has scored 425, whereas in Maharashtra fellow has scored out of 1000. So it's to avoid all these conflicts, to avoid all these things, that is ki bhai ye acha hai ye kharab hai, to hum kya karte, a constant base value lete, and whatever the change in happening, whatever the change is happening, that is we take by a base amount. That is we take a base amount. And that base amount, that base value, not amount, base value, that is 100 we take. And everything is compared with 100 only. Whatever the things you did, we compare all these things with 100. And this is called percent or percentage.
is called percent or percentage. Before going detail in this chart topic, let me make it clear. You should be very familiar with percentage, fractions, and decimals. Percentage, fractions, and decimals. You should be very familiar with percentage, and then decimals and fractions. So 50%. 50% means it is 50 by 100. 50% means 50 by 100 means 100 is the total value, out of which 50 is the part. Total value is 100, out of which 50 is the part. 50 is the part. Got it? So now the thing is, this 50 by 100 can also be written as 1 by 2. This can be also written as 3 by 6, 2 by 4, anything. So you should able to convert fraction to percentage, fraction to percentage to fraction easily. See, in gate exam virtual calculator is there. Please upload that calculator. I am telling you, upload the gate calculator, virtual calculator, from your Play Store, and you practice maximum on that only. Because directly if you go to the examination, means it will be difficult. And one more thing I will tell you, if you can afford, please, agar se nahi afford kar sakte to alag baat hai, afford kar sakte to you have a laptop or desktop, jo bhi hai, laptop is zaruri ye rehta to use hota. Ab aapko sab studies karne hai, project karne hai, whatever the things you want to do, you have to do on that only. So it should have this one. So you download the app, this virtual calculator of GATE. It is there in Play Store. You download it and practice it. Okay, it is good in case of GATE examination, as calculator is allowed. But in IAS prelim and other exams, calculator is not at all allowed. Calculator is totally not at all allowed. So when calculator is not allowed, so most of the things you should remember. Most of the things you should remember. Just a minute. Okay, so you please practice that one. And as this month is September, few important things I will tell to you, more than syllabus, because whatever the things I am teaching, main jo padha raha hu aap padho, aisa koi zaruri nahi hai. Aap agar se smart work mere se acha kar sakte to khud karo, lekin padhai karo. I will tell you, at this moment everything is uncertain. Main aapko ye bar bar bol raha hu, aur is uncertainty ka aap pura fayda uthao. But one more thing, the best thing has happened is this time they are allowing for GATE, and this you take as a trial, as for practice. And practice doesn't mean that you simply go and write the exam. Practice means you, I mean, aap apne taraf se, apne tarike se, aap kaisa kar sakte, kisi ko pooch ke, videos dekh ke, apna pura zor lagao, and you see where you have failed or where you have scored. What are your strengths? What are your weakness points? ये मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ. And somebody has asked me कि at this juncture whether we should study regular third year syllabus or GATE syllabus. See, studying is same. GATE syllabus में तो कुछ नया नहीं पढ़ना पड़ता है, टेक्निक अलग रहता है. GT का जो syllabus पूरा मैं पढ़ा रहा हूँ, same GATE के लिए, लेकिन मैं उसको यूनिवर्सिटी के स्टाइल से पढ़ा रहा हूँ. तो वहां पर मैं आपको GATE के स्टाइल से नहीं पढ़ा रहा हूँ. गेट के लिए कॉन्सेप्ट रहता हूं, मैं आपको एक्स्ट्रा क्लासेस लेके कराऊंगा कभी. तो अब आप क्या करो, आपका यूनिवर्सिटी का एग्जाम अनसर्टन नहीं है, अनसर्टन है, कब होता कुछ भी आइडिया नहीं है. अभी अभी तो फाइनल ईयर के एग्जाम, वो भी अभी पूरे फाइनल नहीं हो रहे. तो आपके एग्जाम इसके बाद, ये टर्म खत्म होना, पता टर्म कम खत्म होना, कॉन्टैक्ट क्लासेस होना, एवरीथिंग इज अनसर्टन. ओके, व्हेन आवर कॉलेज विल रीओपन सर? देखो बेटा, इट इज टोटली अनसर्टन. मैं आपको बोल रहा हूँ ना, इट इज टोटली अनसर्टन. कुछ भी गवर्नमेंट कभी भी डिसीजन क्या भी ले सकती है. तो यू शुड बी मेंटली प्रिपेयर. ऐसा भी हो सकता है
कि कुछ लोग बोल रहे हैं सर, मैं मत ये मत समझो कि सबको ये मत बोलो बैठो कि देशमुख सर बोले, देशमुख सर ऐसा बोले, ऐसा नहीं है. इट इज वन ऑफ द रूमर दैट दिस सेमिस्टर कैन बी एबॉलिश्ड. बट इफ दिस सेमिस्टर इज एबॉलिश्ड मींस योर टर्म विल स्टार्ट फ्रॉम जनवरी एंड यू विल लूज 6 months. So that also chances are there, but this is not at all acceptable and student won't accept it. Unnecessary, nobody wants to lose his 6 months. Because in Karnataka, from where I belong, there already, I mean, admissions they have taken. Of course, there also online classes are going, but they have decided the term. They have decided the term. But in Maharashtra, such situation is not there. So मतलब अभी में मैं कोई आपको ये बोल रहा कि कुछ भी नहीं बोल सकते, एवरीथिंग इज अनसर्टन. फिर कभी कोई कोर्ट को जा सकता, फिर कोई फिर कोर्ट रुका लेके बैठता, और तुमको तो मालूम है कोर्ट के डिसीजन जल्दी नहीं होते. तो ये सब माहौल अभी पूरा ये है. अभी कोरोना कब खत्म होता ये भी नहीं मालूम. हो सकता है फटाक से अगले महीने में वैक्सीन आ जाए, और वैक्सीन लेने से फटाक से कोरोना का मतलब एक कॉन्फिडेंस आ जाए लोगों में, फिर आपकी क्लासेस स्टार्ट हो, ऐसा भी हो सकता है. मतलब एवरीथिंग इज अनसर्टन. तो इस अनसर्टन में टीटी में आप क्या कर सकते हैं, द ओनली थिंग इज यू स्टडी, यू यूटिलाइज दिस टाइम मैक्सिमम एज इफ योर एग्जाम्स आर टुमारो. सो द बेस्ट थिंग इज यू गिव मैक्सिमम इंपॉर्टेंस टू गेट प्रिपरेशन. तो गेट के एक प्रिपरेशन से मैं आपको बोलता हूँ, आप यूनिवर्सिटी का सिलेबस भी कवर होता है आपको उसमें, आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का एमपीएससी यूपीएससी का भी बेसिक सिविल का सब्जेक्ट भी कवर होता. तो गेट को आप इंपॉर्टेंस दे दो. ये तो आप पढ़ते ही जा रहे, ये तो साइमल्टेनियसली यू कैन डू इट, बट गिव इंपॉर्टेंस टू गेट सिलेबस, बट गिव इंपॉर्टेंस टू गेट सिलेबस, और आप पढ़ते जाओ. और सेकंड क्वेश्चन व्हाट शी आस्क्ड इज वेरी नाइस क्वेश्चन. शी हैज आस्क्ड सर ये मैं गेट कैसा पढ़ना कुछ आइडिया नहीं आ रहा, एंड इट इज द राइट क्वेश्चन. इट मीन्स यू आर ट्राइंग. देखो ये आप इतने मतलब हर एग्जाम का हर कोई ब्रिलियंट है जो एग्जाम पास नहीं होता कॉम्पिटेटिव. क्यों नहीं होता? क्योंकि जो एग्जाम क्या है उसको पहले समझना है हमको कि हमसे वो क्या चाहता. कोई भी एग्जाम, यूपीएससी एग्जाम है, यूपीएससी एग्जाम में सिलेबस क्या है, उसका सिलेबस किस हद तक है. आपको देखिए गेट का एग्जाम है, मैथमेटिक्स का सिलेबस निकालो, मैट्रिक्स अलजेब्रा. अरे मैट्रिक्स क्या पढ़ू मैं, क्या रैंक पढ़ू, क्या कंसिस्टेंसी पढ़ू, कैली हैमिल्टन थ्योरम पढ़ू, क्या गॉस एलिमिनेशन मेथड पढ़ू. तो ऑल दिस थिंग्स विल बी कंफ्यूज. सो ये तो थोड़ा आप पढ़ने से ही मालूम होता कि कितना पढ़ना. अब कुछ लोग क्या करते हो, गधे के वैसा मेहनत करते करते रहे, सो चीज 10-10 बार पढ़ते लिखते जाते, वैसा भी नहीं चलता. तो अब लगे सर आप कैसा पढ़ू मैं, तो ये यही तो एक्सपेरिमेंट है आपके ऊपर. तो इस वक्त आप क्या करो, पहले सिलेबस ले लो. सिलेबस लेने के बाद और हर चीज आयरा गायरा यूट्यूब निकालो, आप एक टॉपिक मारो उसके ऊपर 100 वीडियोस है. तो 100 वीडियोस पढ़ने से योर पर्पज इज नॉट एट ऑल सॉल्व. याद रखो 100 वीडियोस में जो बोल रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ाने से ज्यादा आपका पर्पज सॉल्व नहीं होता. आपको कोई अच्छा वीडियोस लग रहा तो आप उसका ले लो, एक मेथड परफेक्ट देख लो और एक बेस रखो. जैसा हम परसेंटेज चैप्टर पढ़ रहे हैं, 100 बेस चल रहे ना, तो हर चैप्टर अगर से देशमुख सर परसेंटेज पढ़ा रहे तो परसेंटेज के मेथड्स जो है, ट्रिक्स जो है, देशमुख सर के ही फॉलो करो आप. या नहीं आपको लगता कि इससे भी अच्छे आपके पास है तो आप उसको ही फॉलो करो, मेरा ही करो बोल के नहीं बोल रहा मैं आपको. तो बेस्ड ऑन दैट वन आप कितने भी चाहे प्रॉब्लम कर सकते, ये करो. और उसके बाद एक टाइम टेबल बनाओ आपको फिलहाल गेट के लिए किस किन सब्जेक्ट्स को इंपॉर्टेंस देना है. मैं आपको पहले भी बोला आप मैथ्स एप्टीट्यूड इंग्लिश मैकेनिक्स इनको अच्छी तरह पहले करो. तो इनको अच्छी तरह पहले करने से क्या हो जाता, तो आपका 30% सिलेबस इसमें कवर हो जाता. और ये सभी सब्जेक्ट्स आपके पढ़े हुए हैं, मतलब व्हाट एवर थिंग्स यू हैव स्टडीड इन फर्स्ट ईयर एंड सेकेंड ईयर, तो आपको कोई उतना प्रॉब्लम भी नहीं होता, उतनी तकलीफ भी मुश्किल भी नहीं होता. तो उसको आप अच्छी तरह पढ़ो. और उसके बाद ऐसा नहीं कि आप जो फॉलो कर रहे हैं हमेशा सही हो, गलत भी हो सकता है कभी, कुछ आप में चेंजेस भी हो रहे होंगे, तो आप उसको बाद में चेंज कर लो. और जब आपका थर्ड ईयर खत्म होकर फाइनल ईयर जाता है, आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहती है, आपने क्या गलतियां हैं, क्या स्ट्रेंथ्स है, क्या वीकनेस है, मटेरियल आपके पास सब रेडी रहता, एक साल पूरा आपके पास रहता इस फरवरी से अगले फरवरी तक, फिर आप जोर लगा सकते हो. बट दिस टाइम यूर एम शुड बी एटलीस्ट यू शुड गेट क्वालिफाइड. और क्वालिफाई होने के लिए 30-32
मार्क्स तो जनरल में, जनरल बोल रहा हूँ, कभी कभी पेपर टफ आया तो कम होता, पेपर इजी आया तो ज्यादा होता। जनरल के लिए 30-32 तक जाता, उसके बाद 25-26 ओबीसी के लिए आता, 20-22 एससीएसटी के लिए आता। तो आपको ये करना है पहले एक बात। और दूसरी बात, बीइंग सिविल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स, मैं जो बातें बोल रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनो आप। हम लोगों के पास सरकारी नौकरी लेने के चांसेस बहुत ज्यादा है, हमारे को वैकेंसीज बहुत मिलते हैं, हर डिपार्टमेंट में सिविल इंजीनियरिंग को गवर्नमेंट जॉब्स रहते हैं, उसका यूटिलाइज करो। बहुत कौन कौन से एग्जाम है उसको सब देख लो आप लोग, मैं आपको बोल रहा हूँ। कभी मैं उससे पूछो आपको कौन सा एग्जाम होना है, तो जैसा यूपीएससी है, यूपीएससी में सिविल सर्विस है, सबसे टफ एग्जाम है, सबसे बड़ा एग्जाम है, और आप एकदम क्लास वन ऑफिसर बनते हैं। तो एक दिन में कोई नहीं बनता, चार चार साल, पांच पांच साल, दस दस बारह बारह घंटे मेहनत करते, उसके बाद उसका रिक्वायरमेंट क्या है वहां पर, इंजीनियरिंग नील है, आपको ए बी सी डी से स्टार्ट करना पड़ता है, जनरल स्टडीज, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, साइंस, आपको एनसीईआरटी के छठी सिक्स सेवन्थ के बुक्स लेके पढ़ना पड़ता पहले, फिर डेली एक पेपर पढ़ना आपको, मतलब वो अलग ही है। वो आपके हैंडराइटिंग अच्छी रहना, आपको लिखा वो अलग है, गेट एग्जाम अलग है, आईएएस का अलग रहता है, यहाँ टेक्निकल नॉलेज पूछते, गेट में तो आपको कुछ लिखना है ही नहीं, हर चीज कैलकुलेशन करना है, स्मार्टनेस होना है। तो किस कौन सा एग्जाम करना है, उसका रिक्वायरमेंट्स क्या है, ये भी आप स्टडी करो। आपके पास नेट है, आपके पास यूट्यूब है, आपके पास गूगल है, आप ये सब पढ़ाई करो, सीनियर्स करो। कोरा बोल के एक ऐप है, डाउनलोड कर लो, बहुत अच्छा ऐप है कोरा, वहां पर पूरे टॉपर्स आते हैं, आईएएस ऑफिसर्स आते, गेट वाले आते, आप गेट का सर्च करो, गेट के कुछ भी आपको जो डाउट आता है, जैसा मुझे पूछ रहे हो वहां पर पूछो, आपको आंसर देने वाले गेट के 10 टॉपर्स है। मुझे यहाँ प्रॉब्लम हो रहा, मुझे क्या मटेरियल होना, कुछ तो ऐसे टॉपर्स है अपने मटेरियल तक शेयर करते, मतलब आपको नेट के वजह से हर चीज की फैसिलिटी है। तो ये आपको डिसाइड करो। यूपीएससी तो खैर बहुत टफ रहता, बहुत टाइम रहता, मैं आपको सेकेंड ऑप्शन देता हूँ, एसएससी सीएलएन, स्टाफ सर्विस कमीशन बोल के रहता सेंट्रल गवर्नमेंट का, इसके जॉब्स बहुत रहते हैं। यहाँ पर जेई के पोस्ट हर साल निकलती, एवरी ईयर कोरा QUORA बेटा, कोरा आप ऐप इज देयर, यू डाउनलोड इट, आई एम वेरी चुप, व्हाट्सएप फेसबुक में टाइम वेस्ट करने से अच्छा आप कोरा डाउनलोड, और कोरा में भी बहुत गलत चीजें रहती है, मैं वो भी बोल रहा हूँ आपको, बट द थिंग इज आप उसमें सही यूटिलाइज करो। आप एनपीटीएल टाइप करो, एनपीटीएल के वहां खुद वहां के लोग आपको कोई भी क्वेश्चन टाइप करो, आप भी आंसर लिख सकते हैं कोई भी क्वेश्चन, क्रिकेट, पॉलिटिक्स, सुशांत सिंह राजपूत से लेके आप कोई करंट, आप बाल ठाकरे तक का कुछ भी टाइप करो, आपको नॉलेज मिलता। बट हमको क्या करना है, गेट करना है, तो गेट के क्वेश्चंस आप एक्सपर्ट से पूछो, जो जो क्वालिफाई हो गए टॉपर्स है उसमें रहते मोस्टली, आपको आंसर करते, आप पढ़ते जाओ, शुरू करो तो मालूम होते जाता, यूटिलाइज करो। तो ये सब सीख के मुझे क्या करना है आप ये डिसाइड करो। मैं आपको बोला एसएससी सीएलएल, हर साल जेई के एग्जाम रहते, सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम रहते, आप उसका भी सिलेबस देखो और आप कर सकते। उसमें क्लास टू के पोस्ट रहते, इनकम टैक्स ऑफिसर के, एक्साइज इंस्पेक्टर्स के, वहां मैथमेटिक्स जिसका स्ट्रांग है, जिसको इंग्लिश लिखना कम आता है या मराठी लिखना कम आता है, जिसकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है या कम्युनिकेशन नहीं कर सकता, ऐसे लोग टेक्निकली साउंड है, वो लोग उस एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर सकते। तो ये उम्र आपकी जो है, ये 17-18-19-20 साल जो भी है, यहां से लेके अगले 5 साल आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप मेहनत स्टडी करें, प्लान स्टडी करें, तो 25 साल तक आप एक बेहतरीन करियर बना सकते हैं, उसके बाद आपको एंजॉय करने के लिए लाइफ ही लाइफ है। तो ये मैं बार बार बोल रहा हूं आपको, और एनीबॉडी कैन डू इट। कभी ये मैं दिमाग में मत रखो कि ये होशियार है, वो होशियार है, वो अच्छा है, ये अच्छा है, ऐसा आप कभी भी मत सोचो। यहाँ पर जो प्लान से, सिस्टमेटिक वे से स्टडी करता, हार्ड वर्क करता, वही सक्सेसफुल होता। थोड़ा लक फैक्टर तो जिंदगी में हर तरफ है, तो यहाँ पर भी हर एग्जाम में 10% लक चल सकता, लेकिन 90% तो आपका एफर्ट है। तो आप एक एम बनाओ, ये सर अटेंडेंस लिए, मेरा अटेंडेंस डालो, मैं व्हाट्सएप भेजता हूँ, अटेंडेंस आपको पूरा देता हूँ मैं, मुझे अटेंडेंस लेके क्या करने का, अटेंडेंस लेके क्या चाटना है, क्या रोटी बनाना है आटा गूंथ के, ये किसी काम का नहीं है। आप एम रखो, मुझे पढ़ाई करना है, मुझे ये बनना है, ये सोच के आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट करो। इट इज माई रिक्वेस्ट टू यू एंड एनीबडी कैन डू इट, एंड यूर एम शुड बी कि मुझे एक अच्छी सी सरकारी नौकरी लेनी है। शायद आपको बोलेंगे सर आप सरकारी सरकारी क्यों बोल रहे, मैं और आप सब मिडिल क्लास है, हमको स्टेबिलिटी चाहिए, तो सरकारी नौकरी आज के जमाने में सबसे बेस्ट ऑप्शन है, सबसे बेस्ट ऑप्शन है। खैर आज मेहनत तो सब तरफ करनी पड़ती है, आप सिक्योर रहते, आपको एक अच्छी सी सैलरी मिलती, कोरोना रहने दो, क्या भी रहने दो,
प्राइवेट में ऐसा नहीं होता, काम बहुत करना पड़ता है। तो अब आप मेहनत करें तो जिंदगी भर आप आराम कर सकते, नहीं आप मेहनत करें तो आपको जिंदगी भर मेहनत करते बैठना पड़ता है। दिस आई एम टेलिंग यू, प्लीज गो थ्रू इट, इफ यू मेक द मिस्टेक्स नो प्रॉब्लम, बट एक डेडिकेशन और आपके दिमाग में हमेशा ये रहना चाहिए कि मुझे करना है करना है करना है। ये आप मतलब ये मान के चले तो इजीली यू कैन डू। एंड शॉर्टली मैं आपको अभी एक महीने के अंदर या महीने के बाद, मेरा एक स्टूडेंट है, ही हैज क्रैक्ड आईएएस एग्जाम 2 years back in 2018, और रेलवे में काम करता, उसका ऑल इंडिया रैंकिंग भी अच्छा आया था, रेलवे मिला उसको, और ही इज नाउ चेन्नई में कुछ पोस्टिंग, 14 तारीख को चार्ज ले रहा, मैं कल ही बात करा, तो आई विल कॉल हिम, जस्ट सोनी आई विल टेल यू जस्ट अ मिनट बेटा, तो आई विल कॉल हिम, तो हम एक दिन जैसा मैं आपसे बात कर रहा हूँ उससे आपको बात कराता हूँ ऑनलाइन। उसको मैं यही बुलाने वाला था, परसों पुणे में था लेकिन वो कोरोना की वजह से नहीं आ सका, और मैं आपको बताऊँ, मैं उसके सामने बोलता हूँ, आपके पास आपके क्लास में एटलीस्ट मैं देख रहा हूँ एक 20-25 बच्चे उससे भी होशियार है। मैं आपको बोला, मैं उसको पढ़ा चुका हूँ, उसको बहुत क्लोजली पढ़ा चुका हूँ, मैं उसको आठों सेमेस्टर मेरे कॉलेज में ही पढ़ता था, मैं उसको पढ़ा चुका हूँ। तो मैं आपको उसको इसलिए बुला रहा हूँ कि आपको ये दिमाग में मत रखो कि हम नहीं कर सकते, हम होशियार नहीं है, हम आईआईटी वालों से कैसे कॉम्पीट करें, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर प्रॉपर वे में आपको स्टडी करना पड़ता। तो उसको मैं बुला रहा हूँ स्पेशली कि रेलवे का ऑफिसर है, आईएएस एग्जाम पास करा, गेट क्वालिफाई करा, गेट क्वालिफाई करके वो बनारस आईआईटी में एमटेक कर रहा था, जियोटेक में ही, और चुप नाम को एमटेक कर रहा था, स्टाइफन लेता था और आईएएस का प्रिपरेशन करता था, पहले कोचिंग लिया था दिल्ली में, छोड़ो वो अलग बात है, वो उधर का नॉर्थ का ही है, तो बाद में वो क्रैक कर लिया, तो फिर अब वो एम रखा रहा कि मैं आईएएस बनता हूँ। तो ये बोलने का मतलब मेरा क्या है कि आप दिमाग में से ये निकाल दो कि मैं नहीं कर सकता, कितने बार देखता हूँ मैं, प्रॉब्लम डालने से पहले आप कर सकते, यही सब गेट के तो प्रॉब्लम मैं करा रहा हूँ आपको, तो ये क्या है मालूम है, मुझे करना ही करना है करना ही करना है, ये आपके दिमाग में रहना और ये डेडिकेशन रहना तो आप कर सकते। आप फालतू चीजों में वहां बैठे यहाँ बैठे सर को तंग करे, वहां भागे यहाँ भागे, पेरेंट्स को परेशान करे, ये उम्र में सब अच्छा लगता है बट इट इज नॉट गोइंग टू बेनिफिट यू इन द लॉन्ग टर्म। बाद में आपको अपने पैरों पे खड़े होना ही है, और ये बहुत से कुछ चीजें मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि आप गलत है, इस उम्र में सब बहुत अच्छा लगता, आपको लगता कि लाइफ लॉन्ग ये ऐसा ही रहता, ऐसा नहीं रहता बेटा। अभी एक साल के बाद आपके दोस्त मतलब दोस्त रहते आपके, लेकिन हर आदमी अपने काम में बिजी रहता, हम आपस में बात भी नहीं कर सकते। सो दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू, मे बी आई एम टॉकिंग टू मच एंड एडवाइजिंग यू पीपल लॉट, बट दिस एडवाइस इज मोर इम्पोर्टेंट देन व्हाट एवर जीटी एंड एप्टीट्यूड आई एम टीचिंग यू। आप लोग इतने होशियार है कि मैं ना भी पढ़ाऊं तो खुद पढ़ ले सकते, आजकल वीडियोस भी अवेलेबल है उससे सीख सकते आप, बट द थिंग इज व्हाट आई एम टेलिंग ऑल यू दिस थिंग इज, ये आपको कहीं नहीं मिलता, ये मेरा एक्सपीरियंस है। और एक बार आप एक अच्छा करियर बनाए, देखिए आप एक दो मिनट के लिए सोच के देखिए वो कितनी खुशी होती है आपको, आपके पेरेंट्स के, आपके दोस्तों को, आपके टीचरों को, और आपको लाइफ लॉन्ग स्मूथ है। तो वो सोचो तुम रात दिन, ये नाइट स्टडी है, ये मैं ये नहीं किया, मेरे को वो नहीं हुआ, मैं वहां नहीं आया, मेरा अटेंडेंस डालो, मेरा ये करो, मेरे को टर्म वर्क में मार्क ज्यादा दो, ये सब किसी काम के नहीं है। डिग्री एक मियर एक कागज है, एक एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट है आजकल के जमाने। आप एक बीटेक 60% रखो बस है, 60% 70% का 60 भी बस है, 60% का एक डिग्री रखो, दैट इज इनफ फॉर यू। बट व्हाट इज, आपको एक एग्जाम डिसाइड करना है, जो आपको एग्जाम देना है उस एग्जाम के रिक्वायरमेंट्स क्या है। आप मेरे को पर्सनली फोन करके, बहुत से एग्जाम्स के बारे में मैं जानता हूँ, मेरे दोस्त है, मेरा दोस्त है क्लासमेट, दिल्ली में आईएएस ऑफिसर है, हाँ मैं आपको बताऊँ उसकी कहानी, उसको भी मैं कभी आपको बात करने लगा था, वहां पर वो फाइनल ईयर फेल हुआ था, फाइनल ईयर फेल हुआ था मतलब ऐसा कोई वो बेकार नहीं था, बट इंटेलिजेंट था लेकिन बेफिक्र था, पार्टी करना, घूमना फिरना, पिक्चर देखना, वो जमाने में हमारे जमाने में पिक्चर देखना बड़ा लग्जरी था, हम लोग रात रात भर पढ़ते थे, हम टीचर बन के रह गए, देखो आईएएस ऑफिसर बन गया, कैसा बना हूँ, ही बिलोंग्स टू वेल टू डू फैमिली। उसके बाद गया वो 2-3 साल दिल्ली में रहा, कोचिंग लिया, माँ बाप अच्छे थे, पैसे भेजते रहे, खूब मेहनत किया रात दिन और आईएएस बन गए, और पिछला सब बेकार हुआ ना उसका, मतलब पिछले क्या करा सब माफ हो गए उसके। तो व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज, अब इंपॉर्टेंट है, अब आप जो भी करेंगे वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इट मैटर्स नाउ। तुम पीछे, मैं चढ़े स्कूल में पढ़ा, मैं रांझनी में पढ़ा, मैं स्वेरी में पढ़ा, या मैं क्या और कुछ WIT में पढ़ा, ये कुछ मैटर नहीं करता, मैं IIT से पढ़ा, मेरी डिग्री इतनी थी, मेरे मार्क्स ऐसे थे, ये मैटर नहीं करता, इन द एंड व्हाट मैटर्स, आपको क्या जॉब मिला।
तो ये अब आखिरी परीक्षा है आपकी, तो उसके लिए आप, और इसके लिए मैं आपको बताऊं ना, मुश्किल कुछ नहीं है, डेडिकेशन चाहिए। और मैं परसों जब भी यूपीएससी के रिजल्ट्स देखता हूँ, ये रीजन आपका बहुत स्ट्रांग है, सोलापुर रीजन जो है, इधर से बहुत से लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे के पास हो रहे, ये मेरे रीजन से तो बहुत अच्छा है। परसों यूपीएससी के लिस्ट में, एमपीएससी के लिस्ट में देखो, यूपीएससी के लिस्ट में देखो, सोलापुर के, इवन हमारे रंगेश्वर के गांव का एक लड़का परसों 109 रैंक यूपीएससी में लेके आया, इसको सिलेक्शन हो गया। तो मतलब इस रीजन में बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, जो मेरे ख्याल से ये बार्शी का एक कोई है ना झारखंड में डीसी, वो तो वो पूरा वर्ल्ड फेमस हो गया, जो साइकिल का पंक्चर जुड़ाता था, उसके पिताजी ने थे चूड़ियां बेचता था, ऐसा कुछ रमेश उमेश कुछ नाम है। तो मतलब वो एक भाजी भाकरे कुछ मैडम है सोलापुर की, शी इज वेरी फेमस इन तमिलनाडु, सेलम की आया डीसी है, वो पूरा तमिलनाडु को चेंज कर दी, मतलब रिस्ट्रिक्ट एक्शन से। तो मतलब ये जो रीजन है आपका, यहाँ पर बहुत से लोग मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स क्लियर कर रहे, क्रैक कर रहे, तो ये एम आप दिमाग में रखो। और खुदा ना खास्ता आप अगर बन भी नहीं सके कुछ, आपकी उम्र हो गई 25-26, लेकिन आपको नहीं भी हो गए कोई एग्जाम में, आपको इतना नॉलेज आ जाता, आप किसी एक अच्छे टीचर तो बन सकते कम से कम, आप गाइड कर सकते दूसरों को। मैं वन एग्जाम्पल आई विल टेल यू, वन फेलो इज देयर संतोष पांडे, आप कोरा में गए तो ढूंढ सकते, ही हैज गिवन 6 times द यूपीएससी एग्जाम्स, और 6 बार में 4 बार बेचारा इंट्रेंस टेस्ट तक गया, लेकिन उसका सिलेक्शन एक बार भी नहीं हुआ, उसको कितना बुरा लगा होगा। देखिए 6 बार एग्जाम दिया, और एक एग्जाम लेना इतना आसान नहीं है, आपको 12-12 14-14 घंटे 1 साल पढ़ना है, ऐसा 6 साल पढ़ाओ और 4 बार इंट्रेंस के स्टेज तक गया, 3 स्टेज रहते, प्रिलिमिनरी मेन एंड फाइनल, और हर बार कुछ कुछ कभी तो 1 मार्क से रह गया हो एक बार, वो कितना बुरा लगा होगा। लेकिन देखिए उस अब आज वो दिल्ली में वन ऑफ द लीडिंग IAS गाइडेंस करने वाला है, करोड़ों रुपए कमा रहा। तो आपका एफर्ट कभी भी वेस्ट नहीं होता, आप सक्सेसफुल बनते तो आप एक एम बनाओ। आप नहीं है सर मुझे कुछ नहीं करना है, मेरा अपने अपने अलग प्लान्स है, तो आप सिर्फ बी कीजिए, मैं आपको कोई मतलब कोई कुछ नहीं बोलेगा, फिर अपना खेती तो कीजिए कम से कम, खेती में नए नए प्लांट ढूंढिए, नया नया अंगूर लाइए, दाड़िम्बर नया टाइप का लगाइए, पैस ज्यादा लाओ, वो फूल अच्छे निकालो, पैसे कमाओ, या नहीं आप वड़ा पाव बेचो, चाय बेचो, एक अलग टाइप का चाय होना चाहिए आपका, ये सब महाराष्ट्र में तो बहुत अलग अलग टाइप फेमस चाय है, या आप ऐसा रेस्टोरेंट चलाओ, या मतलब आप कुछ भी काम करो उसमें एक्सेल हो जाओ, मैं वो तो करो कम से कम। व्हाट आई वांट इज डोंट वेस्ट योर टाइम इन अननेसेसरी थिंग्स। ओके सॉरी शायद मैं आपका बहुत टाइम ले लिया, बट द थिंग इज दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स, प्लीज बी, मैं यहाँ रहूं या ना रहूं तो आप मेरे टच में रहो, तो एटलीस्ट आई विल गाइड यू, बोल तो सकता हूं ना मैं कम से कम। कितनी बुक्स पढ़नी और क्या पढ़ना है, देखो सॉरी, गेट का ऐसा कोई बुक नहीं होता बेटा, ये सब मार्केट स्ट्रेटजी है उनकी, गेट के हजारों बुक मार्केट में है, तो गेट का कोई रेडीमेड बुक्स बहुत से, लेकिन गेट का ऐसा रेडीमेड पढ़ने से कोई पास नहीं होता, याद रखो आप, गेट के बुक रेडीमेड पढ़ने से पास नहीं होता, आपको कॉन्सेप्ट हर टाइप का पहले समझना है, उसके बाद उस बुक को रेफर करना है। ये जो बता रहा मेरे 20 है, अभी 2 ऐड हो गए 24 है, ये सभी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है, ये वो अपने बुक बेचने के लिए वो कुछ भी बोलते रहते, और कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले भी कुछ भी बोलते, मेरे पास पढ़े वाला इतना लिया वैसा लिया, ये सब गलत है, वो जो पास हो गया उसको पैसे लेके बोलने लगाते, ये बड़ा बहुत बड़ा धंधा है ये दिल्ली में, तो वो एक एक कैंडिडेट चार चार इंस्टीट्यूट को अपना इंटरव्यू देता, तो ये सब उसके बारे में चंगुल में मत फंसो। आप कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ो, आप निकालो, मुझे एप्टीट्यूड करना है तो एप्टीट्यूड के लिए बेस्ट बुक अग्रवाल है, आजकल दूसरे भी निकल रहे, तो बुक तो अलग जगह है, लेकिन कॉन्सेप्ट तो आपको खुद करना है ना, कोई भी बुक देख के आप कोई स्टैंडर्ड बुक्स देखो, क्या कॉन्सेप्ट पढ़ो, जीटी है, जीटी पुनिया पढ़ो आप पहले, आप जियोटेक पुनिया या मूर्ति या जो भी है, वो एक स्टैंडर्ड बुक पूरा पढ़ के उसका कॉन्सेप्ट आने के बाद ही आप गेट को जा सकते हैं। आपको बेसिक वाइड्स रेशियो क्या है नहीं मालूम, पोरोसिटी क्या है नहीं मालूम, आप गेट का बुक लेके क्या करने वाले, तो ये सब एक स्ट्रेटजी है बुक बेचने की, उसके झंझट में आप मत पड़ो, उसके झंझट में आप मत पड़ो। और प्लीज मैं आजकल तो हम लोग कंटिन्यू टच में रहते, आप मेरा फोन नंबर रखो, और आप कभी भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे बात कर सकते, आपको कोई गाइडेंस होना है, मेरे बहुत से स्टूडेंट मेरे क्लासमेट्स अच्छे अच्छे पोस्ट पे अच्छे अच्छे एग्जाम पास करे, उनके नोट्स क्या है, मैं बहुत जल्दी मैं आपको, मेरा जो स्टूडेंट है अंकित उपाध्याय बोल के, इज फ्रॉम यूपी,
वो आप उसका गेट के स्ट्रेटेजीज क्या है, नोट्स क्या है, वो जो भी है आपको आके शेयर करेगा एक बार। मैं उसको यहीं पे बुला लूंगा क्लास को। एक अभी उसको बोला कि नहीं सर मैं जरा बिजी हूँ आजकल, पोस्टिंग वोस्टिंग होने वाली है, उसकी ट्रेनिंग अभी खत्म नहीं हो गई, तो उसके बाद हम बुला लेंगे, अभी तो टाइम है। कभी ऑनलाइन बुलाएंगे, कोरोना खत्म हो गया तो उसको यहीं पे बुला लेंगे एक बार, ठीक है। और कुछ भी है तो आप पूछ सकते हैं मेरे को। तो ये बात है कि डिटर्मिनेशन पहले होना बेटा। जब तक आप डिटर्मिनेशन नहीं है, और अगर से आप इफ यू बिलोंग टू एससी एसटी देयर इज ह्यूज एडवांटेज फॉर यू, इफ यू बिलोंग टू ओबीसी बहुत बड़ा एडवांटेज आपके साथ है, याद रखो। अगर से आप एससी एसटी और ओबीसी में है, सेंट्रल गवर्नमेंट में, आप देखिए सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में 70-80 रैंक लेना पड़ता तब आपको आईएएस मिलता जनरल कैटेगरी को, और एक ओबीसी कैंडिडेट को 150-200 तक आया तो भी आईएएस मिलता, 250 आया तो भी आईएएस मिलता, और एक एससी एसटी को 600-700 रैंकिंग आया तो भी उसको आईएएस मिलता। तो मतलब ये एडवांटेज है, अगर से आप उस कैटेगरी में हैं तो उसका पूरा फायदा उठाओ, पूरा फायदा उठाओ। और बहुत से कम्युनिटी के लोग, जैसे माइनॉरिटीज के लिए, मुस्लिम्स कैंडिडेट्स के लिए ये हमदर्द है ना, हमदर्द कंपनी वाले फ्री कोच, अगर से आप पुअर है तो आपको यूपीएससी का फ्री कोचिंग कराते, गेट का फ्री कोचिंग कराते, वहाँ खाना पीना रहना सब प्रोवाइड करते इवन मटेरियल के साथ। तो ऐसे भी कुछ है, आप ढूंढते रहो उसके बारे में भी, मेरे को याद नहीं आ रहा, बस ऐसे हर कम्युनिटी के भी हो सकते हैं, गवर्नमेंट्स के भी रह से स्कीम्स। अगर से आप बहुत पुअर है तो, अगर से आप वेल टू डू है, आपको कोई जिम्मेदारी नहीं है, तो मेरा तो एडवाइस मानना है आपको पुणे या दिल्ली चले जाओ डिग्री के बाद। एक दो साल अपने नहीं है बोलो, माँ बाप तो अफोर्ड करेंगे, इतना अफोर्ड करे तो अब एक दो साल अफोर्ड करते आपको तो ठीक है। नहीं है आप गरीब है तो आप कौन सा भी छोटा मोटा नौकरी ले लो, छोटी मोटी नौकरी के बाद अपना एम पूरा करो। आपके पास अभी 10-12 साल है करियर बनाने के लिए, तो एक बार करियर बन गया तो खत्म ही है बात अपने आप। ओके, सो आई थिंक आई हैव टेकन मैक्सिमम टाइम फॉर यू, आज पढ़ाना कम नहीं हुआ। तो आफ्टर दिस आई विल ब्रेक इज देयर, देन आई विल स्टार्ट द थिंग्स, आई विल टेक द अटेंडेंस।